एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल ऑटोमोबाइल सर्विस पे। आज की इस वीडियो में हम काम करने वाले हैं ऑल्टो 800 का। ये गाड़ी बैक साइड से मार खा के आई हुई है हमारे पास में। पीछे का जो भी हिस्सा है पूरा घुस गया है। तो चलिए सबसे पहले बताते हैं इस गाड़ी में काम क्या क्या करना है हमें। और डिक्की चेंज होगा, डिक्की ग्लास चेंज होगा, दोनों बैकलाइट चेंज होगा, दोनों बैकलैम्प सपोर्ट चेंज होगा, रियर बम्पर, टेल स्कर्ट और दोनों क्वार्टर पैनल। क्वार्टर पैनल ये वाला जो हिस्सा है इसको क्वार्टर पैनल कहते हैं, ये भी चेंज होगा। तो ये जो सारा का सारा काम होगा वो इंश्योरेंस क्लेम से होगा। तो चलिए सबसे पहले गाड़ी को डिसमेंटल करना शुरू करते हैं। तो ये बैकलैम्प सपोर्ट भी घुसा हुआ है, पूरा का पूरा बैकलैम्प सपोर्ट चेंज करना होगा। इधर का भी बैकलैम्प सपोर्ट चेंज करने होगा, तो पूरा घुसा हुआ है। टेल स्कर्ट भी घुसा हुआ है, इसको भी चेंज करना होगा। CRS मशीन पे ये सब को पहले टानते हैं, रिपेयर करने के बाद इसको चलिए काटना शुरू करते हैं।